लोग कहते हैं तुम बहुत बदल गई हो। हाँ, बदली हूँ। पहले हर बात दिल पे ले लेती थी, अब हर बात समझ लेती हूँ। पहले लोगों को खोने से डर लगता था, अब खुद को खोने से लगता है। पहले सबको खुश रखने की कोशिश करती थी, अब खुद से झूठ नहीं बोलती। मैं चुप हूँ, कमजोर नहीं। मैं दूर हूँ, बदतमीज नहीं। बस अब मैं वहां खड़ी नहीं होती जहां मेरी इज्जत कम और मेरी जरूरत ज्यादा हो। अब अगर मैं मुस्कुराती हूँ तो वजह होती है, और अगर खामोश रहती हूँ तो सीख होती है। क्योंकि अब मैं साबित नहीं करती, मैं समझ जाती